बात की जाए सुखोई Su-35 इस फाइटर जेट की तो ये बेहद पावरफुल एयर सुपीरियोरिटी जेट माना जाता है जो कि माक 2.5 की स्पीड से उड़ सकता है, यानी साउंड की स्पीड से 2.5 गुना ज्यादा तेज। कुल मिलाकर इसकी मैक्सिमम स्पीड 2400 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये 59,000 फीट की मैक्सिमम ऊंचाई पर उड़ते हुए अपने ऑपरेशंस को अंजाम दे सकता है। एक बार फ्यूल फुल होने पर ये 3600 किलोमीटर की रेंज में अपने ऑपरेशंस को अंजाम दे सकता है। इस रशियन फाइटर जेट S-25 एयर टू ग्राउंड रॉकेट, एयर टू एयर मिसाइल्स, एयर टू सरफेस मिसाइल, एंटी शिप मिसाइल्स और तरह तरह के बॉम्ब से लैस किया जा सकता है। दोस्तों, इस फाइटर जेट का मुकाबला अमेरिका के काफी फेमस F-16 फाइटर जेट से किया जाता है।